तो ही व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सभी। वेलकम बैक अनदर वीडियोस आदि ऑफ मतलब अनदर गेम प्ले वीडियोस आदि ऑफ गेमिंग। तो मैं आज मैच नहीं खेलने वाला, पूरा बात सुनो, ऐसा चिल्लाओ मत, पूरा बात तो सुनो भाइयों और बहनों और मेरे सब्सक्राइबर्स को, मतलब क्या बोलूँ, मेरे सब्सक्राइबर्स को मैं बता रहा हूँ आज मैं मैच नहीं खेलने वाला, पर जो हम कुछ दिन बाद मैं ज़रूर मैच खेलूँगा। और आप सभी को मेरी क्रिसमस और हैप्पी न्यू ईयर ये मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि मैं आपको बताना भूल गया था। मेरी क्रिसमस और हैप्पी न्यू ईयर, तो मेरी क्रिसमस और हैप्पी न्यू ईयर बता दिया। कोई अच्छा मिलता ही नहीं है, मिली मुझे आपको नहीं, आपने निकाल लिया क्या? कमेंट में बता देना। डायमंड रॉयल स्पिन मारता हूँ। मिलेगा मेरे को तो पता है, क्योंकि टट्टी के अलावा वगैरह और कुछ पता नहीं। अरे भाई ये डांस मत करना भाई, तेरा डांस नहीं देखने में। तो मैं मैच खेलूँगा, कुछ दिन बाद ज़रूर खेल लूँगा। आज मेरा खेलने का टाइम नहीं है, क्योंकि आज मैं खेल सकता था, बट सॉरी गाइस, आज मैं खेल नहीं सकता। तो आप लोग कुछ दिन रुक जाओ, तो नेक्स्ट मैच आएगा ना, वहाँ पे मैं आपको खेल कर दिखाऊँगा। नेक्स्ट वीडियो आएगा, वहाँ पे मैं आपको ज़रूर खेलूँगा। अरे नहीं, लोन वुल्फ तो खेल सकता। आज मैं लोन वुल्फ खेलने वाला हूँ, और लोन वुल्फ रैंक में मैं, देखो आप, लोन वुल्फ रैंक में मैं यहाँ पर हूँ। तो लोन वुल्फ आज मैं शुरू में खेलता हूँ। सॉरी गाइस, ये रैंक नहीं खेलने वाला मैं आज लोन वुल्फ से बिता देता हूँ। पर जो नेक्स्ट वीडियो आएगा वहाँ पे ज़रूर CS रैंक खेलूँगा। और नेक्स्ट वीडियो कब आएगा अब देखते हैं, कभी भी रिलीज़ कर सकता हूँ। मतलब रिलीज़ करने का टाइम फिक्स नहीं होता, जब मन चाहे तब कर देता हूँ। और मैं जब गूगल में सर्च कर रहा था वही शादियों की गेमिंग, तो यहाँ पे मेरा चैनल भी आ गया। मतलब मेरे को बहुत खुशी हो रही है भाई, गूगल मेरा चैनल भी रख के बैठा है भाई। नहीं, इतना खुशी आज तक कभी भी मिला नहीं है। तो मैच देखो आप, ज़्यादा बातें नहीं करके मैच में फोकस करते हैं। देखो मैच देखो भाई, आप लोग देखो, लगा नहीं। कहाँ पर है, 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 कहाँ पर, कहाँ पर। इसको फीस से उड़ाऊंगा, देख लेना भाई, मुझे को फीस से उड़ाऊंगा। ओपी वाला किल, अरे ओपी वाला मारा भाई, फीस से ही मार सकता था, क्योंकि मेरे पास तो क्या है। अरे यार भाई, अनुबड़ी इसको रिमोट दिखाऊंगा, देख लेना भाई। बहुत कोशिश करके मार नहीं पाया, इसलिए दुख हो रहा है शायद इसका। अबे नूबड़ी से ऐसा मारा होना इसको कि कभी भी सच में इसका इंटरनेट चला गया है क्या, है नाटक कर रहा है, पता नहीं भाई। देखते क्या होता है। हमें कुछ हो नहीं रहा, क्यों है स्पास और ड्रैगन अप। ओ आ गया, इसका इंटरनेट आ गया, बहुत ज़्यादा नाटक है। नाटक के अलावा ये लोग कुछ करते नहीं है ना। ओ भाई भाई, वन टैप भी भाई। मैंने सोचा था भाई इसको आराम से मार दूंगा, पर हार्ड है, इसको मारना उतना आसान नहीं है। वो आपका भाई है ना, आपका वो कुछ भी कर सकता है। ओए ओए, मैं मार लेता हूँ कोई।
जब आएगा ना इसको ओपी मारूंगा भाई। ऐसा आ रहा है भाई। अरे लगा नहीं भाई, घंटा लग रहा था। ओह शिट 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 शिट। शॉट लग नहीं रहा। निकल बाहर निकल, डर गया क्या नूबड़ी? अरे इसको लग क्यों नहीं रहा भाई? बहुत कम है HP। हार्ड है भाई। क्या होगा? आपको क्या लगता है कौन जीतेगा? ओपी बोलते 25 HP में मार दिया। ओपी 3 राउंड आपका भाई का हो चुका है, उसका 1 राउंड। क्या लूँ भाई? डबल लेता हूँ। क्या लेता हूँ? बहुत दिन से भाई लोन पे UMP नहीं चलाया, इसलिए लिया। खाली चलाया था। देखो अब सिर्फ मेरा गेम प्ले देखो। ये मैच में बुया करके ही जाऊंगा मैं तो। गोल्ड 2 में वो भी भाई या पागल। क्या मारा भाई, मस्त मारा भाई। और भाई मैं तो उसको और मस्त मारूंगा, देख लेना आप लोग। उसको अभी मैं आके मार देता हूँ। मैं पीछे से जाके रश करता हूँ भाई। इधर भाई मार सकता है वो। अगर मैं डबल लेता ना तो ऐसा होता नहीं। डबल होता डबल चलाना तो हाँ बच्चों का खेल नहीं है, बहुत मेहनत करना पड़ता है। और वो सा डबल चला नहीं पाता और मैं उसको जाके पक्का फिनिश कर देता भाई, क्योंकि मेरे पास खुला है ना। और डबल में चला लेता हूँ, कभी हेडफोन मार देता हूँ। आ रहा है वो नूबड़ी, क्या से मारू? हाँ निकल ना, तेरे को मारता हूँ मैं। तू सिर्फ निकल, वीडियो का टाइम ज़्यादा हो रहा है। सोचा क्या है और समझा भी क्या है भाई। हम लोग नूबड़े हैं। 2 राउंड हरा दिया, 3 राउंड हरा दिया तो क्या होगा? ओए ओए नूबड़ी, तेरा तो पैंट में बचा हुआ है। बोलते मैं भी M87 यूज नहीं करता, क्योंकि भाई M87 का भाई बग चला है। लगता नहीं है 2 शॉट में कोई फिनिश नहीं होता। जब अपडेट के बाद आपको क्या पता है, M87 में 3 गोली आ जाएगा, मतलब मस्त है भाई। 3 गोली में एकदम फिनिश कर देंगे सब लोग को। M87 में 3 गोली आ जाएगा, मेरे को स्टार गेमर से ही पता चला है। और भी बहुत सारी चीज़ें आएंगी, जैसे एक नया पेट आएगा, मतलब कछुआ पेट आएगा। कछुआ मतलब पता है ना आपको, कछुआ वाला पेट आएगा एक नया। एक नया गन आएगा, ट्रीटमेंट लॉन्चर, ऐसा गन आएगा। मैं आपको एक दिन वीडियो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, वो भी 32 के अपडेट में क्या क्या नया चीज़ आएगा। तो इसको मार के फिनिश करता हूँ मैच। निकल ना साली बूढ़ी को पकड़ के मारनी ही नहीं, निकल ली। साली मुंह दिखा रहा है, इसको तो पकड़ कर मारना है भाई। लॉन्डी बहुत होशियार है। नहीं UMP लेता हूँ, ड्रैगन लेता हूँ। ड्रैगन अब का क्या होता है, बहुत ट्राई जग जाता है ना, इसलिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चुप के बैठ रहता हूँ। भाई कहाँ हेडफेट मार देगा, कहाँ मेरा माइनस लग जाए। नहीं यहाँ पे आता हूँ। मैं क्या करता हूँ,
चला जाता है। तो से यहाँ पे मारता कहाँ पर गया वो? चलो कॉपी बोलते और भूया बोलते। आज का दिन का पहला मैच भूया हो गया भाई। ऐसे अगर दिन चालू होगा तो बहुत अच्छा रहेगा। आप लोग बताना वीडियो कैसा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना और शेयर ज़रूर से कर देना। आपको दोस्तों को भी पता चले कि मैं वीडियो बनाता यूट्यूबर हूँ मैं। और भाई एक बात तो याद रखना, सब्सक्राइब करना भाई। 21 हो चुका तो सब्सक्राइब और बढ़ाना चाहता हूँ मैं। सब्सक्राइबर और भी ज़्यादा बढ़ना पड़ेगा तो इसलिए सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टाटा बाय बाय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।